और ये रहा मेरा ओप्पो F79 5G का फाइनल लुक। आप डिज़ाइन देख सकते हैं, बहुत ही प्रीमियम डिज़ाइन है इसका, बहुत ही अच्छा है। मतलब एक बार अगर आपने लिया ये फ़ोन, गारंटी है कि आप पछताएंगे नहीं। बहुत ही अच्छा डिज़ाइन है, मैंने इसके डिज़ाइन के लिए ही स्पेशली लिया है। वैसे मैं वीवो यूज़र थी, पर एक बार मैंने स्विच कर दिया है अपनी चॉइस को। देखिए ये रहा डिज़ाइन, कैमरा